Hello student, so today in this lecture we will discuss some more methods of water softening. So there are several methods of water softening, among which ion exchange process is the important one. Why ion exchange process is important? Because it produces 0 ppm hardness water. So this process is known as ion exchange process, as well as it is also known as demineralization process, as it can produce demineralized water. What does demineralization means? Demineralization means the water having 0 ppm hardness. It means the water having no hardness. So this question can come in two forms. First one is explain ion exchange process, or we can say explain demineralization process. So this process is known as ion exchange process, demineralization process, or deionization process. After this process, the water can be free from any hardness producing substance. The main advantage of this process is that it can remove positive ion as well as negative ion from the hardness producing salt. So for example, if hardness producing salt is calcium chloride, the calcium ion can be removed by this process, as well as chloride ion. Which is the disadvantage of geolite process, in which only positive ion has been removed and negative ion remain as it is. So this is the biggest advantage of this process, that it can produce 0 ppm hardness water. That's why this is known as demineralized process also. So here I am framing the question like, what are ion exchange resins and how they are used in water softening, give softening and regeneration cycle. So this method is also having regeneration cycle. It means in this process the chemicals can be regenerated. So the first question arises, every time when we are going to explain any process, we have to explain in four parts. First one is, what are the chemicals which we are going to use? The second one is working of that process, yani reactions. The third one is the diagram, the line representation of the process. And fourth is advantage and disadvantage. So what are the chemicals used in this ion exchange process? In ion exchange process, we are using ion exchange resins. What are these resins actually? These resins are organic polymer, and these are the polymers which have a capability to exchange their ion with hardness producing ion. So there are, because in this process we are going to remove both the ion, cation as well as anion, so we have to use two type of resin. First one is cation exchange resin. Another one is anion exchange resin. Cation exchange resins are the chemicals. Chemically it is styrene divinyl benzene copolymer, which on sulfonation or carboxylation become functional and capable of exchanging their H plus ion with calcium magnesium, with calcium magnesium ion present in water sample. It means this cation exchanger have a capability to exchange their H plus ion with calcium magnesium ion in water sample. So what does the reaction functioning here, kaun si reaction ho rahi hai yahan par, ki H plus ion jo is resin ke andar hai wo एक्सचेंज हो रहे हैं कैल्शियम आयन और मैग्नीशियम आयन से, यानी देयर इज़ अ एक्सचेंज इन बिटवीन पॉजिटिव आयन ऑफ दिस केमिकल एज वेल एज पॉजिटिव आयन प्रेजेंट इन हार्डनेस इन वाटर सैंपल. सो इफ कैल्शियम क्लोराइड इज देयर, दिस कैल्शियम इज गोइंग टू रिप्लेस बाय दिस एच प्लस आयन. सम कमर्शियल एग्जाम्पल ऑफ कैटायन एक्सचेंज रेजिन्स आर एम्बरडाइट IR120 एंड डॉएक्स 50. These are the example of cation exchange resin.
So the important point here is that these ions are having a exchange property, and they can exchange their H plus ion with positive ions of hardness producing salt. The next is anion exchange resin. Anion exchange resins are again the polymer, styrene, divinyl, benzene, copolymer, which have a capability to exchange their OH minus ion, exchanging their OH minus ion with anion present in water. Likewise, if chloride ion is there in the water sample, this chloride is going to replace by hydroxyl ion of the resin. So the chemical which we are going to use in this process are known as cation exchange, anion exchange resin. We can see the structure of these resins. This is the structure of cation exchange resin. This is divinyl chain, CH2CH, CH2CH. This structure is known as vinyl structure in polymer, and this become divinyl benzene. And this divinyl benzene is substituted by SO3 minus H. It may be substituted by COH, it may be substituted by H plus ion. So in this functional group, the H plus ion has a property to exchange with the positive ion of water sample, which is the example of cation exchange resin. This is the example of anion exchange resin. And this is the functional group. This is the OH minus ion, which is going to replace by, this OH minus, this OH minus ion has a tendency to get replaced by negative ion present in water sample. So when this divinyl benzene copolymer get exchanged by quaternary ammonium salt, CH2N, Me3 plus OH minus, then OH minus has a tendency to exchange with the negative ion of the water sample. So if the question is asked like what are cation and anion exchange resins, don't forget to draw the diagram. So moving towards the process, this is the simple line diagram of cation exchange, cation and anion exchanger, and the ion exchange process. So this chamber is known as cation exchanger, this chamber is known as anion exchanger. The process is very simple. हार्ड वाटर को यहाँ से हम इनलेट पाइप से डालते हैं, फ्लो कराते हैं, शावर कराते हैं, और इस पूरे कंटेनर में कैटायन एक्सचेंजर का जो रेजिन है, कैटायन एक्सचेंज रेजिन, वो फिल रहता है। यहाँ पर कैटायन रिप्लेस हो जाते हैं, H प्लस आयन उनको रिप्लेस कर देता है, और यहाँ से कैटायन से फ्री जो वाटर है वो मूव करता है एंड मूव्स टू एनायन एक्सचेंजर। हेयर एनायन एक्सचेंजर विल बी रिमूव्ड। तो यहाँ पे कैटायन एक्सचेंज रिमूव हो, कैटायन्स रिमूव हो रहे हैं, यहाँ पे एनायन रिमूव हो रहे हैं। कैटायन यहाँ पे जब रिमूव होंगे तो ये जो एक्सचेंजर रेजिन्स हैं जो पोरस थे अभी तक, ये थोड़ा थोड़ा क्लॉग होने लगेगा। और यहाँ पे एनायन रिमूव होंगे, जो वाटर सैंपल में क्लोराइड आयन है, सल्फेट आयन है, निगेटिव आयन है, वो जब रिमूव होंगे तो आफ्टर सम टाइम दिस एनायन एक्सचेंजर गेट क्लॉग। सो कैटायन एक्सचेंजर गेट क्लॉग, एनायन एक्सचेंजर गेट क्लॉग। वॉट डज हैपन? The soft water, the outcoming of soft water stops. Any, we will not found any output of soft water if this exchanger gets clogged. So we will not get water out of it. Earlier, it produces soft water. It produces soft water from this outlet. A soft water is coming from this outlet. So here one more important thing is there, always we use cation exchanger first, then anion exchanger. What is the reason? Because the cation exchanger is having the property that it may be attacked by anion, that it may be attacked by ion. When we use anion exchanger first, the ion coming from the water sample, here you can see this, whenever cation,
So here we can see that if we use cation exchanger, if we use anion exchanger first, then what will be the problem? That both the exchanger cannot be attacked by acid, while cation exchanger are easily attacked by alkali. So whatever the OH minus are formed in the alkaline exchanger, whatever the OH minus ion are formed in the second compartment and ion exchanger, clogged the cation exchanger or attacked the cation exchanger. Cation exchanger will spoil. While both the exchanger, cation as well as anion, does not attacked by acids. So when cation exchanger exchange their positive ion with the positive ion of the hardness producing salt, and H plus are formed, and when this H plus move towards anion exchanger do not get harmed. But if anion exchanger is put first and hard water is passed through it and OH minus are formed, and if these OH minus moves towards the cation exchanger, then it will harm the cation exchanger. So in short, we can say cation exchanger is attacked by alkalis, but both the exchanger cannot be attacked by acid or alkali. So moving towards the reaction of these, so this is the process. Moving towards the reaction of this, suppose it is a cation exchanger resin. It reacts with cation present in the water sample. Here we are taking the example of calcium chloride as salt. We can write these reactions with any of the salt present in the water sample. So calcium salt is formed, which clog the cation exchanger after some time, and OH plus ion get removed. This is the example of anion exchanger in short, where the whole polymeric chain is represented by R. Here the whole polymeric chain is represented by R. When it reacts with negative ion of the salt present in water sample, it releases OH minus. This H plus and OH minus reacts to form water molecule, and this water molecule is free from any hardness. So in this process, when the water is passed from cation exchanger, this reaction occurs. When the water is passed from anion exchanger, this reaction occurs. But due to the formation of these salt, after some time, the material get clogged, the exchanger get clogged. So we have to regenerate the chemicals, otherwise no soft water is coming out from the exchanger. No soft water is coming out from the exchanger. So how we can do the regeneration? It's a very simple process. The reaction get reversed actually. We can regenerate the chemicals by reacting the cation exchanger with acid and by reacting the anion exchanger with alkali. So in a line diagram you can see this cation exchanger is attached with a HCl acid regenerator, while anion exchanger is attached with NaOH alkali regenerator. So when it get clogged, it is regenerated by H plus ion from HCl. When it get clogged, it is regenerated by NaOH. This is very simple process. Resins structure yaad kar lenge aap. So regenerated resins are used again. So regeneration ho raha hai isme. Cation anion exchanger use kar raha hai. Jo chemical use ho raha hai wo resin hai. Iska sabse jyada fayda ye hai ki hum highly acidic aur alkaline water bhi isse treat kar sakte hain. Zero ppm water use ho sakta hai. क्योंकि उसमें एनायन भी निकल रहा है, तो हाई प्रेशर बॉयलर में यूज़ कर सकते हैं. जबकि जियोलाइट प्रोसेस से जो निकला हुआ पानी है, सॉफ्ट वाटर है, उसको हम हाई प्रेशर बॉयलर में यूज़ नहीं कर सकते. दिस इज़ द एडवांटेज ऑफ दिस प्रोसेस, आयन एक्सचेंज प्रोसेस ओवर जियोलाइट. डिसएडवांटेज ये है कि केमिकल्स कॉस्टली हैं, प्रोसेस कॉस्टली है, और अगर टर्बिडिटी है वाटर में तो ये एफिशेंसी को रिड्यूस कर देगा. नेक्स्ट प्रोसेस हम देखेंगे लाइम सोडा प्रोसेस. सिंपल प्रोसेस है ये. इस प्रोसेस में जो भी हार्डनेस कॉजिंग सॉल्ट है वाटर में, वो केमिकली कन्वर्ट हो जा रहा है इनसॉल्युबल कंपाउंड में. और जब ये केमिकली इनसॉल्युबल कंपाउंड में कन्वर्ट हो जा रहा है, तो उस इनसॉल्युबल कंपाउंड को हम फिल्टर करके अलग कर सकते हैं. तो लाइम सोडा प्रोसेस क्या है?
हार्ड वाटर को लाइम से रिएक्ट कराना है, सोडा से रिएक्ट कराना है, और लाइम सोडा से रिएक्शन के बाद ये हमारा सैंपल CaCO3 और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड में सारे हार्डनेस प्रोड्यूसिंग आयन कन्वर्ट हो जाएंगे। जब ये कैल्शियम कार्बोनेट और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड में कन्वर्ट हो जाएंगे तो अब ये प्रेसिपिटेट के फॉर्म में कन्वर्ट हो रहे हैं, इनसॉल्युबल कंपाउंड्स हैं ये। तो आपको याद होगा बताया था CaCO3 इज़ द मोस्ट इनसॉल्युबल सॉल्ट, तो इसको अब फिल्टर करना आसान है, अब इसको हम अलग कर सकते हैं। तो जितने भी हार्डनेस प्रोड्यूसिंग सॉल्ट हैं, कैल्शियम क्लोराइड, मैग्नीशियम क्लोराइड, कैल्शियम सल्फेट, मैग्नीशियम सल्फेट, दे ऑल आर गोइंग टू कन्वर्ट इनटू दीस टू सॉल्ट इन दिस प्रोसेस। ये बेसिक प्रिंसिपल है कि सॉल्युबल इम्प्योरिटी को कन्वर्ट कर रहा है इन सॉल्युबल इम्प्योरिटी में विच कैन बी फिल्टर्ड आउट ऑफ वाटर। सेकेंड इम्पॉर्टेंट पॉइंट है इसमें कि जब हम इस प्रोसेस को प्रोसीड कराते हैं तो वी कैन प्रोसीड वाया टू मैथड्स। फर्स्ट वन इज कोल्ड लाइम सोडा, अनदर वन इज हॉट लाइम सोडा। एज नेम इंडिकेट्स दैट कोल्ड लाइम सोडा प्रोसेस अकर एट रूम टेम्परेचर, वाइल हॉट लाइम सोडा प्रोसेस अकर्स एट वाइल हॉट लाइम सोडा प्रोसेस अकर्ड एट हाई टेम्परेचर। तो इसमें टेम्परेचर ज़्यादा रखते हैं, ये रूम टेम्परेचर पे हो रहा है हमारा, ठीक है। बस इसमें क्या है कि हार्डनेस हमारा 50-60 ppm तक ये ला पाएगा कोल्ड लाइम सोडा प्रोसेस, हॉट लाइम सोडा प्रोसेस हमारा 15-30 ppm तक ले आए। वन मोर मेजर डिफरेंस इज देयर दैट इन कोल्ड लाइम सोडा प्रोसेस वी नीड टू ऐड स्मॉल अमाउंट ऑफ कोगुलेंट ऑल्सो। एलम यूज़ कर सकते हैं इसमें, एल्युमिनियम सल्फेट यूज़ कर सकते हैं, सोडियम एल्युमिनेट यूज़ कर सकते हैं, ये हमें ऐड करने पड़ते हैं। क्यों ऐड करने पड़ते हैं? जिससे ये सब्सटेंस कन्वर्ट हो जाते हैं एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड में, और ये एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड हमारा जो हम बता रहे थे कि इनसॉल्युबल सॉल्ट बन रहा है, दिस वन, ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड CaCO3 एंड मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम कार्बोनेट एंड मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, इसको इंट्रैप करने में हेल्प करेगा एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड। कोल्ड लाइम सोडा प्रोसेस के अंदर हमें कोगुलेंट यूज़ करने होते हैं, एलम एल्युमिनियम सल्फेट एंड सोडियम एल्युमिनेट। हॉट लाइम सोडा प्रोसेस में ये कोगुलेंट यूज़ करने की ज़रूरत हमें नहीं पड़ती, क्योंकि टेम्परेचर हाई टेम्परेचर पे हम रिएक्शन करा रहे हैं, रिएक्शन थोड़ा फास्ट हो जाती है, और रिएक्शन जब फास्ट होती है तो रिएक्शन में प्रेसिपिटेट अपने आप ही अच्छे से बन जाता है, नो कोगुलेंट्स आर नीडेड इन हॉट लाइम सोडा प्रोसेस। तो हॉट लाइम्स वैसे तो सबके डायग्राम है अलग अलग, कोल्ड लाइम का, हॉट लाइम का, पर हम एक हॉट लाइम सोडा का एज एन एग्जाम्पल देख लेते हैं। ये इनलेट है हार्ड वाटर का, इसमें तीन स्टेप्स हैं। रिएक्शन टैंक है जहाँ पे रिएक्शन प्रोसीड हो रही है, सेडिमेंटेशन वेसल है जहाँ पर ये सेडिमेंट हो रहा है, ये जो कोनिकल है ये सेडिमेंटेशन वेसल है, और इसके बाद एक अलग से यहाँ पर अटैच कर देते हैं सैंड फिल्टर। तो दिस इज़ द रिएक्शन टैंक, दिस कोर इज नोन एज सेडिमेंटेशन टैंक, एंड वन मोर सैंड फिल्टर इज अटैच्ड ओवर हेयर टू फिल्टर द वाटर। तो इनलेट फॉर हार्ड वाटर, इनलेट फॉर केमिकल, केमिकल के यहाँ पे कौन से यूज हो रहे हैं? लाइम एंड सोडा, तो कोई डिफरेंट केमिकल नहीं, लाइम एंड सोडा। और हॉट लाइम सोडा है तो हमें कोगुलेंट डालने की ज़रूरत नहीं है, कोल्ड लाइम सोडा है तो कोगुलेंट डालेंगे। उसके बाद ये वुडन फाइबर लगा हुआ है, फिल्टर लगा हुआ है, यहाँ से वाटर सप्लाई होता है, ये स्टिरर है जो रेगुलरली स्टिर करता है, शेक करता है, जिससे हार्ड वाटर और केमिकल्स लाइम सोडा के बीच में रिएक्शंस होती हैं और सॉफ्ट वाटर हमारा यहाँ से बाहर आ जाता है। तो इसमें तीन हुआ, रिएक्शन टैंक, सेडिमेंटेशन वेसल एंड सैंड फिल्टर। सो मोस्ट कॉमन मेथड है कम्युनिटी वाटर सैंपल को लाइम सोडा प्रोसेस से ट्रीट किया जाता है सॉफ्टनिंग के लिए। इकोनॉमिकल है, ट्रीटेड वाटर इज एल्कलाइन, थोड़ा एल्कलाइन होता है, अमाउंट ऑफ पैथोजन टू रिड्यूस कंसिडरेबली, तो जो पैथोजन्स वगैरह है वो इसमें रिमूव हो जाते हैं। स्लज डिस्पोजेबल इज़ अ प्रॉब्लम, यहाँ जो स्लज बन रहा है इसको भी डिस्पोज हमें करना होता है, क्योंकि लॉट्स ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट एंड मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड इज गोइंग टू बी प्रोड्यूस। द प्रोसेस रिक्वायर्स केयरफुल ऑपरेशन एंड स्किल सुपरविजन, द प्रोसेस कैन लोअर डाउन हार्डनेस अप टू 15 ppm। तो ये हमारा था लाइम सोडा प्रोसेस। लेकिन जब भी ये लाइम सोडा प्रोसेस हम बेसिक प्रिंसिपल आएगा और डायग्राम आएगा, तो ये जो हमारा पेज नंबर
इन रिएक्शंस में से एक दो रिएक्शंस हम जरूर कोट करके आएंगे कि हाउ इन रिएक्शंस में से हम एक दो रिएक्शंस जरूर लिख के आएंगे कि हाउ लाइम सोडा रिएक्ट्स विद हार्डनेस प्रोड्यूसिंग सब्सटेंस. सो टेकिंग वन और टू एग्जांपल, व्हेनेवर वी आर राइटिंग द बेसिक प्रिंसिपल ऑफ लाइम एंड सोडा, वी शुड राइट वन और टू रिएक्शन ऑफ हाउ दीज आयन हार्डनेस प्रोड्यूसिंग सॉल्ट्स reacts with lime and soda. So see the reaction carefully. Calcium bicarbonate, अगर calcium bicarbonate water में present है तो ये lime से reaction करके CaCO3 बना रहा है. जब भी हमारे reaction में CaCO3 या MgOH twice बनेगा, reaction वहाँ पर stop हो जाएगी, यानी reaction हमारा precipitate form में आ गया है substance और filter करके अलग हो सकता है. वाटर को उसने छोड़ दिया है, वाटर हार्ड वाटर सॉफ्ट वाटर में कन्वर्ट हुआ है. तो जब भी हम बेसिक प्रिंसिपल लिख रहे हैं कि सॉल्युबल इम्प्योरिटी कन्वर्ट्स इनटू सॉल्युबल इम्प्योरिटी लाइम सोडा प्रोसेस, वी हैव टू राइट दीज रिएक्शंस आल्सो. सो यू कैन टेक रिएक्शन फ्रॉम दिस पेज. लाइकवाइज इफ मैग्नीशियम आयन इज प्रेजेंट इन द वाटर सैंपल, इट रिएक्ट्स विद लाइम, कन्वर्ट्स इनटू मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड एंड कन्वर्ट्स इनटू कैल्शियम आयन. नाउ this calcium ion reacts with soda Na2CO3, form CaCO3 and 2Na+. It means one mole of magnesium ion needs one mole of lime and one mole of soda to completely convert into precipitate. That's why it is written over here L+S. यानी वन मोल ऑफ मैग्नीशियम आयन नीड्स वन मोल ऑफ लाइम एंड वन मोल ऑफ सोडा टू कम्प्लीटली कन्वर्ट इनटू प्रेसिपिटेट. तो रिमेंबर, व्हेनेवर वी राइट प्रिंसिपल ऑफ लाइम सोडा, वी शुड राइट दीज रिएक्शन एज वेल इन द प्रोसेस ऑफ लाइम सोडा, रिमेंबर दैट. नाउ मूविंग टुवर्ड्स द नेक्स्ट प्रोसेस, मूविंग टुवर्ड द नेक्स्ट प्रोसेस विच इज अ रिवर्स ऑस्मोसिस प्रोसेस. So as you all know about this process, it is the reverse of osmosis. Osmosis is the process by which solvent flows from lower concentration region to high concentration region. When two solutions are separated with the help of semi-permeable membrane till concentration of both region become equal. So agar beech mein semi-permeable membrane hai, एक साइड लो कंसंट्रेशन वाटर है, एक साइड हाई कंसंट्रेशन वाटर है, तो लो कंसंट्रेशन रीजन से लिक्विड तब तक फ्लो करता है सेमी परमेबल मेम्ब्रेन में से हाई कंसंट्रेशन की तरफ जब तक दोनों साइड की कंसंट्रेशन इक्वल नहीं हो जाती. यानी ऑस्मोसिस में फ्लो ऑफ सॉल्वेंट फ्रॉम लो कंसंट्रेशन टू हाई कंसंट्रेशन. इन रिवर्स टू दैट, अगर हम इस हाई कंसंट्रेशन की तरफ एक हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर अप्लाई कर दें, एक्स्ट्रा प्रेशर, और ये प्रेशर कितना होना चाहिए, ऑस्मोटिक प्रेशर से ज़्यादा, जो नॉट नेचुरल ऑस्मोटिक प्रेशर है उससे ज़्यादा होना चाहिए, ये ज़रूरी है यहाँ पे दिखाना, प्रेशर अप्लाइड. अगर हम इसको अप्लाई कर देते हैं और हम अपने ऑस्मोटिक प्रेशर से ज़्यादा प्रेशर अप्लाई करते हैं तो फ्लो ऑफ लिक्विड हमारा कंसनट्रेशन साइट से डायल्यूट साइट यानी लो कंसनट्रेटेड साइट जाने लगता है. फ्लो गेट रिवर्स्ड, स्टार्ट फ्लोइंग फ्रॉम कंसनट्रेशन टू डायल्यूट रीजन अक्रॉस द मेम्ब्रेन. रिवर्स ऑस्मोसिस आजकल हम लोग घरों में यूज ही करते हैं. इट इज़ द मोस्ट एफिशिएंट मेथड एक्चुअली. जितना हम मेम्ब्रेन का साइज जैसा एडजस्टमेंट चाहें, हम इससे 0 PPM वाटर भी बना सकते हैं. इस प्रोसेस का कोई डिसएडवांटेज ही नहीं है. दिस प्रोसेस इज वेरी वेरी गुड एंड दिस प्रोसेस डज नॉट हैव एनी डिसएडवांटेज. वन मोर इम्पॉर्टेंट पॉइंट इज देयर, यहाँ पे जो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन हम बीच में लगाते हैं, क्योंकि ऑस्मोटिक प्रेशर जब हम वर्ड यूज़ कर रहे हैं तो ऑस्मोसिस तो नेचर में कहीं पर भी हो रही है, लेकिन जब हम रिवर्स ऑस्मोसिस की बात कर रहे हैं तो जब हमें ऑस्मोसिस को रिवर्स करना है वाया प्रेशर, तो जो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन हम यूज़ कर रहे हैं, इट इज़ मेड अप ऑफ थिन फिल्म ऑफ सेलुलोज एसीटेट या फिर पॉली मिथाइल एक्राइलेट. ये मेंशन करना इंपॉर्टेंट है कि सेमी परमेबल मेम्ब्रेन इज मेड अप ऑफ थिन फिल्म ऑफ सेलुलोज एसीटेट और पॉली मिथाइल एक्राइलेट. तो वेन एवर द फ्लो गेट रिवर्स ड्यू टू हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर, वी कैन कन्वर्ट द हार्ड वाटर इन टू सॉफ्ट वाटर बाय रिवर्सिंग द फ्लो ऑफ जनरल ऑस्मोसिस प्रोसेस. नाउ द वाटर स्टार्ट फ्लोइंग फ्रॉम कंसनट्रेशन रीजन टू डायल्यूट रीजन and scum remain in this region.
एडवांटेज और डिसएडवांटेज इसके पढ़ लेंगे। सिंपल है बिल्कुल, इसका कोई डिसएडवांटेज है ही नहीं, सारे एडवांटेज ही हैं। सिंपल रिलायबल प्रोसेस है, कैपिटल कॉस्ट लो है, छोटा सा आर ओ मेम्ब्रेन लगा के हम इसको यूज़ कर सकते हैं। कोलाइडल SiO2 भी यूज़ हो जाता है, सेमी परमेबल लॉन्ग लास्टिंग होती है और कैन बी इजिली रिप्लेस्ड ऑल्सो। सो नेक्स्ट लेक्चर में हम न्यूमेरिकल करेंगे। इस चैप्टर में तीन टाइप के न्यूमेरिकल हमारे आते हैं, हार्डनेस के ऊपर, हार्डनेस कैलकुलेशन ऑफ हार्डनेस, कैलकुलेशन ऑफ जियोलाइट मेथड, दैट हाउ मच जियोलाइट इज यूज, सो वी कैन फाइंड विद द हेल्प ऑफ NaCl सॉल्यूशन यूज्ड इन जियोलाइट दैट हाउ मच हार्डनेस इज देयर इन द वाटर सैंपल एंड हाउ मच वॉल्यूम ऑफ वाटर कैन बी सॉफ्टन बाय अ पर्टिकुलर जियोलाइट प्रोसेस। सेकेंड टाइप का न्यूमेरिकल। एंड थर्ड न्यूमेरिकल इज कमिंग फ्रॉम लाइम सोडा प्रोसेस। तो इन अ नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट लेक्चर वी विल डिस्कस ऑल द न्यूमेरिकल पोर्शन ऑफ दिस चैप्टर। थैंक यू क्लास।